चलिए बनाते हैं बंगाल का फेमस मिष्टी दोई। सबसे पहले पैन में शक्कर डाल के इसे मेल्ट होने देंगे। ये 4 से 5 मिनट में कैरमलाइज होने लगेगी। फिर उसमें डालेंगे थोड़ा सा दूध और इसे अच्छे से मिला लूंगी। फिर इसमें डालूंगी बचा हुआ दूध और मिल्क पाउडर डाल के इसे 5 से 6 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। अब गैस को बंद करके दूध को थोड़ा सा ठंडा होने रख दूंगी। दूध थोड़ा गुनगुना हो गया है, इसमें टंगा हुआ दही डाल के अच्छे से विस्क कर लूंगी। अब एक मिट्टी का पॉट लेके दही को अंदर से अप्लाई कर लेंगे। अब मिष्टी दोई के मिक्सचर को पॉट में डाल के एल्यूमिनियम फॉइल से कवर कर लूंगी और इसे 10 से 12 घंटे तक गर्म जगह पे सेट होने के लिए रख दूंगी। मिष्टी दोई सेट होने के बाद 1 घंटे के लिए इसे रेफ्रिजरेटर में चिल होने के लिए